बॉलिंग अच्छे नहीं रखते का निघाल तुम्हें तुम्हें ये सर प्लैन नसेल वाटते वाटल ना तुम्हें नहीं गाड़ी वाटला मम्मी वाट मम्मी गाड़ी का ना अट्ला होना पहले संगत मैंने समझा होगा तो क्या किरकिरी नको चार चार पांच पांच आता काल भी घर मध्ये तेच किरकिरे तुला गावात राहायचं लय शोभ होऊन गेले आता तिथेच राहा आमचं चार चार महिने दोन दोन महिने वर्षामध्ये तर तेच बोललेले वर्षा एक वर्षामध्ये दोन दोन तीन तीन महिने गावाकडे आता का बोला तर तुला तसे बोलणं चालणार ना तुमच्या आई त्यांना बोलणं चालणार आता आता ते किरकिरीच होणार आहे ते एक रोज दुसरं एक रोज तावपत्र ऐकणं होतं मी सांगितलं ऐकून होतं तू फोन ఎలా మ్యాచ్ మ్యాచ్ ఏమైంది మరి ఏదా మ్యాచ్ మీదా గెలిచిగా నాకు గెలిచి గెలుస్తారు గెలుస్తారని తెలుసు ఎట్లా తెలియదు మంచిగా ఆడతాడు జవజల్లు ఒక్క మంచి గెలిచారు కదా లేదు దీంట్లాగా వీళ్ళు గెలిస్తారు కదా फोन मैच तो बसला दूसरा मैच बहुत ಸೋಯಿದೆ ತೋ ಅದು ಮೊದಲೇ ಜನ ಇರ್ತೀವಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಅಂತ ಬಂದು ಹೋಗ್ಲವ್ರು ಅಂತ ಸುಮ್ಮನೆ ಹುಡುಗರು ಅವ್ರು ಬಂದು ಹೋಗ್ಲ ಕಣ್ಣ ಬಂದು ಹೋಗ್ಬೋದು ಅದು ನೀರು ಸಲ ಹುಡುಗರು ಹ್ಯಾಂಗ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗ ಯಾವ ಗಂಟ್ರೆ ಇರ್ತಾರ ಬಂದಿನ ಪೂಜಾ ಅದೇನೋ ಒಳ್ಳೇದು అంటే ఘరసటి అంటే కదా పూజ గెలుపు అక్కడేమంటే వీళ్ళు ఇది ప్రాక్టీస్ చేస్తారు అంటే అందరు వస్తారు కానీ నేర్చుకుని వాళ్ళని ఒక టీం చేసి చూద్దాం బయట కూడా ఆడి ఇట్లా ఫస్ట్ ఇక్కడ ఆడితేనే వాళ్ళు
అందరు 19 అట ట్రై చేస్తారు. అండర్ 19 చేయాలంటే వీళ్ళు చాలా ఇష్టంగా ఇది చేయాలి. ఇంకా అందుకు ఇప్పుడే వచ్చారు వాళ్ళు, అందరు చిన్నవాళ్ళే. నువ్వు ఆయన ఎవరు బాగా చేస్తారు? ఏమి వచ్చారు ఎవరికి? ఆయన ఆయననేది సార్ అంటారు. అంటే ఆయన కూర్చోరా కానీ ఆయననేది సార్ అని తెలుసు. అంటే ఇంకే తీసుకున్నాను కీపర్ ఉంటారు కదా ఆయన. నాకు మహేష్ అని అనిపిస్తున్నాను. కిరణ్ కిరణ్ అండి. ఇక్కడ స్టార్ట్ అవుతుంది. స్పీకర్ తీసుకోలేదండి. అది వర్షం పడుతుంది కదా. ఇప్పుడు వెళ్ళేటప్పుడు వాన పడితే పరిస్థితి అవుతాం. ఒక్కరోజు ఉండకపోతే ఏం ప్రాబ్లం లేదండి మనకు. అది లాక్డౌన్ ఏం చేసాం? ఇంట్లోనే ఉన్నా. ఏం చేయాలి? మళ్ళీ వస్తా లాక్డౌన్. మళ్ళీ వస్తా లాక్డౌన్. కష్టం అన్న. మస్తు ప్రాబ్లం అవుతుంది లాక్డౌన్ అంటే. అందరూ చాలా స్ట్రగుల్ అవుతుంది చాలామంది. హలో హేళ్ళు ఇలా హొరగ ಏನಿಲ್ಲ ನಾ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ದಿನ ಸ್ವಲ್ಪ ದುಡ್ಡಿನ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಮಾಡೋಣ. ಪೇಮೆಂಟ್ ಆಗಲಾಗ್ಯಾವು. 31 ತಾರೀಕು ಆಮೇಲೆ ರೇಟ್ ಕಡಿಮೆ ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡ್ಯಾನ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಬಂದು. ಒಂದು ಬೆರಡು ಹೇಳಿದೀನಿ, ಒಂದು 60 ಮಾಡ್ಯಾನ. ಒಂದು 60 ಮಾಡ್ಯಾನ. ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ ಭಾಳ ಕೇಳುತ್ತೆ. ಹ್ಞೂ 20 ತನಕ ಕೊಡ್ಬೇಕಂತಿದ್ದೆ. 51 ಅಮ್ಮ ನನಗೆ 51 ಬೇಕಂತ. ಒಂದು ಸೆಂಟಿಮೀಟರ್ ಅಂತ ಅದಕ್ಕೆ ಓಡಾಡತ್ತಿನ 31 ತರ ಟೈಮ್ ಏನಾಗ್ತದೆ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಆಗಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಮತ್ತೆ ಬಿಟ್ಟು ಬೇರೆ ಬಂದ್ರೆ ಫಿಕ್ಸ್ ಆಗ್ತದೆ. ಅದೇ ಅದಲ್ಲ ಇನ್ನೇ ಗೆದ್ದಿದ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಕಷ್ಟಪಡಕತ್ತೀವಿ. ಜಾಗ ನೋಡಿ ಕೂತಿದ್ದೇವಲ್ಲ ಮೊನ್ನೆ ತನ ಸುಮ್ಮನೆ ಹೋದ್ರೆ ಹೋಗ್ತೆಲ್ಲ ಹೋಗ್ಬೋದು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ಲಾನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಇದೇನೋ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ರೊಕ್ಕ ಸಿಗಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಸುಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಈ ಮಂತ್ ಎಲ್ಲ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಚಾಲೂ ಮಾಡಿ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಏನೋ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಇಲ್ಲ. ಈಗ ಜೈರಾಬಾದ್ ಜಾಗದ ಪೇಪರು ಕೊಟ್ಟಿನಿ. ಘನಕಾಪುರ್ ಅಫ್ಜಲ್ಪುರ್ಗೆ ಅವ್ರನ್ನ ಕೊಟ್ಟಿನ ನಾನು. ಅಲ್ಲಿ 30 ಲಕ್ಷ ಬಂದ್ರೆ ಇನ್ನೊಂದು 25 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಅವ್ರವಾಗ 10 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಕಡೆ ಹಾಕಿರ್ತಾನೆ. ಈಗಿನ 15-20 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕಡಿಮೆ ಬೀಳಲ್ಲ. 15-20 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕಟ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಈಗ ನಾವು ಲೆಕ್ಕ ಹಾಕೊಂಡಿರೋದು 20 ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ನಾಗ 20 ಕೊಟ್ಟರೆ ಮುಗಿದ ಅನ್ಕೊಂಡಿದ್ದೆವು. ಅವ್ನು ಇಲ್ಲ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ನಾಗ 55 ಕೇಳತ್ತಾನೆ. ಈ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಏನಂದ್ರೆ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಕೈ ಕೊಟ್ಟಾನೆ ಇಟ್ಟಾನೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಈ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಬಂದಂಗೆ ಹಿಡಿದು ಅವನು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಲಕ್ಕೆ ನಮ್ಗೆ ಒಂದು ವೆರಿಫೈ ಮಾಡಬೇಕು. ಹಾಗೆ ಚೇಂಜ್ ಆಗಲಕ್ಕಿನ ಪ್ಲೇಸಿಗೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬನ ಬರಬೇಕು. ಇನ್ನು ಜಾಯ್ನಿಂಗ್ ಆಗಿಲ್ಲ ಆ ಬ್ರ್ಯಾಂಚಿಗೆ. ಜಾಯ್ನ್ ಆಗತ್ತಾನೆ ಜಾಯ್ನ್ ಆಗುತ್ತಾನೆ ಅಂತ ಕೂತ್ಕೊತಾನೆ. ನ್ಯಾಷನಲ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಲ್ಲ, ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಜಾಬ್ ಲೀವ್ ಮೇಲೆ ಅಂತ 15 ದಿನ. ಆ ಬಂದ್ರೆ ಭೀ ಏನರ ಆಗ್ತಿತ್ತು ಸ್ವಲ್ಪ ಅದೇ ನಡೆದಾಗ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ನಾನೇನು ಹೇಳು, ಹೊರಗೆ ಫೈನಾನ್ಸ್ನಾಗ 10% ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಕೇಳಿ. ಇಲ್ಲ ಅದು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಸಲಕ್ಕೆ 2 ತಿಂಗಳು ಅದರಿಂದ ಅದನ್ನು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಅದನ್ನು ಟೈಮ್ ತಗೊಂಡು ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಮುಗಿತು. ಫೀಲಿಂಗ್ ಕಾರಣ
ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಏನಿದೆ ಅಂದರೆ ಅದು ಪೇಮೆಂಟೇ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಗ್ಯಾವ. ಪೇಮೆಂಟ್ನಾಗ ಏನಿದೆ ಅಂದರೆ ಈಗ ನಾವು ಕಮ್ಮಿ ಬೀಳೋದು 20 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕಮ್ಮಿ ಬೀಳತ್ತು. 30 ರೂಪಾಯಿ ರೆಡಿ ಮಾಡಿಸಿವಿ, ಅದು 20 ಸಲಕ್ಕೆ ಅದು ಈಗ ಅದು ಅಪ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಡೌನ್ ಆಗುತ್ತೆ ಮೇಲೆ. ಆ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿದವ ಫಸ್ಟ್ ಒಂದು 10 ಕೊಟ್ಟು ಮತ್ತು 31 ತರ್ತನ 50 ಕೊಟ್ರೆ ಅಂತ ಹೇಳೋಣ. ಫಸ್ಟ್ 10 ಕೊಟ್ಟಿವಿ, ಈಗ 50 ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ರೇಟ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಂತ 50 ರೆಡಿ ಮಾಡಿ 20 ಆಗಲ್ಲ. ಈಗ ಇನ್ನೊಂದೇನಂದ್ರೆ ಇವು ಕಟ್ಟವು ಸ್ವಲ್ಪ 2-3 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕಟ್ಟವು ಸ್ವಲ್ಪ ಈಗ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಯ್ತಲ್ಲ, ಇನ್ನೊಂದು ತಿಂಗಳು ಹೋಲ್ ಅಂದರೆ ಕಟ್ಟೋರು ಇಂದ್ರಲ್ಲ ಈಗ ಎಲ್ಲ ಕಟ್ಟ ಅದಕ್ಕೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಆ ರೊಟೇಷನ್ದಾಗೆ 2-3 ಲಕ್ಷ ಆರು ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿ ತಾನೆ. ಹ್ಞೂ, ಅದೇ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಸುಮ್ಮನೆ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಏನಂತ ನೋಡ್ಬೇಕು, ನಾಳೆ ಎರಡು ನೋಡ್ಬೇಕು. ಇನ್ನು ಆದರೆ ಹಾಕುತ್ತೆ ಅವನಿಗೆ. ನಾ ಏನು ಹೇಳಿದೆ ಅಂದರೆ ಆಗಸ್ಟ್ ತನಕ ಟೈಮ್ ಕೊಡು, ನಮಗೆ ಆಗಸ್ಟಾಗಿ ಮುಗಿಸ್ಕೊಡ್ತೀನಿ ಪೂರ್ತಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ ನೀನು. ಆಗಸ್ಟ್ ತನಕ ಆದರೆ ಆಗುತ್ತಿತ್ತು ಅಂತ ಎಲ್ಲ ರೊಕ್ಕದೆಲ್ಲ. ಆಗಸ್ಟ್ 2 ತಿಂಗಳು ಟೈಮ್ ಕೇಳಿ ನಾನು ತಗೋರು ಭಾಳ ಜನ ಬಿದ್ದಾರ, ಅವನಿಂದ ತಗೋರು ಭಾಳ ಜನ ಬಿದ್ದಾರ. ಅದ್ರ ನಡು ಒಬ್ಬ ನಮಗೆ ಪರಿಚಯ ಇದ್ದವನ ಅಂತ ಹೇಳ ನಮ್ಮ ಸಲಕ ಅಷ್ಟೇ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಆಗತ್ತಾನೆ. ಈಗ ಅವ ಈಗ ಈಗ ಜಾಗ ಮಾರಾಕತ್ತಾರ ಅನ್ಕೊಂಡು, ಈಗ ಜಾಗ ಮಾರೋ ಯಾರು ರೊಕ್ಕ ತೊಗೊಳೋದು ಜಾಗ ಕೊಡಲ್ಲ ಪೈಲಿ ಮಾ. ಹಾಂ, ಅದು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಮೊನ್ನೆ ಅವನೇ ಹೇಳಿ ನಾವು ನನಗೊಂದು 25 ತನಕ ಕೊಡ್ರಿ, ನಾವು ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಚಾಲೂ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ರಿ, ಉಳಿದಿದ್ದು ನೀವು ನಿಮಗೆ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಮಾಡಿಸ್ಕೊಡ್ರಿ ಅಂತ ಅಂದಿನ. ಈಗ ಹಾಗಲ್ಲ, ನನಗೆ 51 ಕೊಟ್ಟರೆ ಅವ್ನಿಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ಡರ್ ತೊಗೊಂಡಿದ್ದೆ ನಾವು, 58 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ಡರ್ ತೊಗೊಂಡಿದ್ದೆವು. ಅದರೊಳಗಿಂದ 50% ದುಡ್ಡು ಅವ್ನ ಅಕೌಂಟಿಗೆ ಬಿದ್ದ ಅವನ ಹೆಸರ ಮೇಲೆ. ಮತ್ತು ನೀವು ಕೊಟ್ಟು ನೀವು ತೊಗೊಳ್ಳಂದ್ರೆ ನಾ ರೆಡಿ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೀನಿ ನಾನು ಸ್ಟಾಕ. ಉಳಿದು ನನಗೂ ಉಳಿದ ರೊಕ್ಕನೂ ನಂಗೆ ಬರ್ತಾವೆ ಅಂತ ಅವನ ಅಲ್ಲತ್ತಾನೆ ನಮ್ಮ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿದವ. ನೀವು 50 ಕೊಟ್ಟರೆಂದ್ರೆ ಅದು 24 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಅಕೌಂಟಿಗೆ ಬಿದ್ದ ಅಲ್ಲತ್ತಾನೆ. ಆ 24 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿನೂ ನಾನು ಬಂದಂಗೆ ಅಂತ ಅಗ್ರಿಮೆಂಟ್ ಬರ್ಕೊಡ್ತೀನಿ ಮುಂದೆ ನಾವು. ನೀವು ಮ್ಯಾಲೆ ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಇನ್ನೂ 20 ರಿಲೀಸ್ ಆಗ್ತಾವಲ್ಲ, ಅದನ್ನು ನಾವು ತೋರ್ತೀನಿ. ಸೊ 1 ಕೋಟಿ ನನಗೆ ಬಂದಂಗೆ ಆಗ್ತಾವೆ, ಉಳಿದಿದ್ದಂದ್ರೂ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಮಾಡ್ಕೊರಿ ಇಲ್ಲತ್ತ ನಾವು. ನಮಗೆ 50 ಮಾಡಿದ್ರೆ ಮುಷ್ಕಿಲ್ ಇದೆ, 2-20 ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಾಕಾಗಿದೆ. 25 ಅಂದ್ರೆ ಮುಂದಿನಲ್ಲಿ ಆಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ ಕೆಲಸ. 20 ಪಾರ್ಟಿ ಅದು ಕೊಡ್ತಿತ್ತು, ಅದು ಪಾರ್ಟಿ ಮಿಸ್ ಆಗಿದೆ. ಅವನು ಕೊರೋನಾ ಬಂದು ಅವ್ನು ಹೆಲ್ತಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೋಗಿದ್ದು ಸ್ವಲ್ಪ ಇದು ಮಾನಸಿಕ ಆಗ್ಯಾನ. ಅವ ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಅವ್ಕೊಂಡು ಇನ್ನೊಂದು ಪಾರ್ಟಿ ರೆಡಿ ಅದ ಕೊಡೋಕೆ. ಆ ಪಾರ್ಟಿ ಹೆಂಗದ ಅಂದ್ರೆ ನಮಗೆ ಅಮೌಂಟ್ ನಾನು ಹೆಸರು ಮೇಲೆ ಕೊಡ್ತೇವೆ, ಅದು ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಮೇಲೆ. ಆದರೆ ಇವ್ರು ಲಾಕ್ಡೌನಿಂದ ಅವ್ನು ರೊಕ್ಕ ಎಲ್ಲ ಸಿಕ್ಕೊಂಡ್ಬಿದ್ದ. ಇಲ್ಲಿ KCR ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ನಿಂದಿರ್ಸಕತ್ತಲ್ಲ, ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ನಿಂದಿರ್ಸಕತ್ತಾನೆ, ಎಲ್ಲ ನಿಂದಿರ್ಸಕತ್ತಾನೆ. ಅಯ್ಯೋ, 30 ಅಂದಿರ್ತಾನೆ, ಅವನಿಗೆ 50 ಕೊಡ್ಬೇಕು. 30 ರೆಡಿಯವ, 20 ರೆಡಿ ಆಗಲಿ ಅಷ್ಟೆ. ಲೋನ್ ಮಾಡಿದ ಅದು ನಾ ಜಾಗ ಗಣಗಪುರದ ಒಂದು 10 ಕೊಡ್ತು, ಅಕ್ಕಡ ಅಬ್ದುಲ್ಪುರ 10 ತೆಗೆದ್ಬಿಡು, 20 ಆತವ ಸಾಕಂತಂದು ಅವನಿಗೆ ಎರಡು ತೆಗೆದ್ಬಿಡು. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಜೈರಾಬಾದ್ ಜಾಗ ಇಟ್ಟಿನ ಬಂದು ಪೇಪರ್ ಈ ಪಾಪ ನನಗೆ ಪರಿಚಯ ಇದ್ದವಂತ 30 ರೆಡಿ ಮಾಡಿ ನೋಡು. ಪರಿಚಯ ಇದ್ದವನಂತ ಏನು ಮಾಡ್ಯನ ನನ್ನ ಮಾತಿನ ಮೇಲೆ ಸುಮ್ಮ ಹೆಸರಿಗೆ ಪೇಪರ್ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಅದಕ್ಕೆ 20 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಕೊಡಬೇಕಲ್ಲ. ಜಾಗ ವ್ಯಾಲಿ 20 20 ಕೊಟ್ಟ ಮೇಲೆ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕಲ್ಲ. ಅವ ಮಾಡ್ಕೊಲಾಗಿ ಅವ್ನಿಗೆ ಗೊತ್ತಾ ಜಾಗನ ಭಾಳ ಇಷ್ಟ ಇರ್ತೀನಿ ಅಂತ. ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಇರಲಿ, ನಾನು ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ 2 ತಿಂಗಳು ಕೊಡೋಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ನನಗೆ ಗೊತ್ತು ತುಂಬ ಸರಿ ಅಂತ. 20-25 ತಾರೀಕು ಕೊಡೋಣ, ನಾವು 20 20 ಕೊಡೋಣ. ನಾವೊಂದು 10 ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕಡೆ ನಾವು ಮಾಡಿವೆ ಆ ಕಡೆ ಕಡೆ 30 ರೆಡಿ ಮಾಡಿಟ್ಟು ಒಂದು 20 ಬಂದ್ರೆ ನಾನು ನಿನಗೆ ಕೇಳಬೇಕಂದಿದ್ದೆ ಅವತ್ತು. ಹಾಂ, ಸುಮ್ಮ ನಿಂದು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಕೇಳಿ ಸುಮ್ಮ ಇದು. ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಏನಿದೆ ಅಣ್ಣ, ನಮ್ಮದು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಆಗ್ತದೆ. ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ 2.5 ಕೋಟಿ ಆಗುತ್ತೆ, ಎಲ್ಲ ರೆಡಿ ಆಗಿರೋದು. ಮತ್ತೇನದು ಅಂದರೆ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಸಲಕ್ಕೆ ವೆರಿಫೈ ಆಗಿಲ್ಲ. ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಬಂದಿರೋದು 15 ವೆರಿಫೈ ಮಾಡಿ ಕೊಟ್ಟುಬಿಡ್ತೇವೆ ಆಕೆ. ಆಗಸ್ಟ್ 8 ತನಕ ಕೊಡ್ತೇವೆ, 15 ನಾವು 1 ತಿಂಗಳು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಕೊಡ್ತೇವೆ. ಅದು 2.5 ಕೋಟಿ ಆದರೆ ಈಗ ನಮಗೇನು ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಕಟ್ಟದೆ ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲಲ್ಲ, ಯಾಕಂದರೆ ಎಲ್ಲ ಕಟ್ಕೊಂಡು ಬಿಟ್ಟಿವಲ್ಲ ನಾವು. ಅಷ್ಟು ನಮಗೆ ಉಳಿದು ಬಿಡ್ತೇವೆ, ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಸಲಕ್ಕೆ ಅದ್ರ ಸಲ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡ್ತೀವಿ.
ಹಂಗಂತೇಳಿ ಇನ್ನೊಂದು ಏನಂದ್ರೆ ಕಲೆಕ್ಟರ್ ಅನ್ನು ರೆಡಿ ಮಾಡಿ, ಕಲೆಕ್ಟರ್ ಕೊಡೋಕ್ಕೂ ರೆಡಿ ಆಗ್ಯಾನ ಪರ್ಸನ್, ಕಲೆಕ್ಟರ್ ಕೊಡೋ ನನಗೆ ಪರ್ಸನ್ 5 ಕೋಟಿ ವೆಂಚರ್ 2 ಕೋಟಿ ಬೇಕಷ್ಟೇ. ಅದೇ ವೆಂಚರ್ ಅವ್ನು ಅವ್ನ ಮೇಲೆ ಲೋನ್ ತೊಗೊಂಡ್ರೆ 2 ಕೋಟಿ ತೊಗೊಂಡು ನಾನು ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ತೀನಿ. ಅದೇ ಮುಟ್ಟಿಗೆ ಜೊತೆ 5 ಕೋಟಿ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ವೆಂಚರ್ ಅದ, ದೊಡ್ಡದು ಪ್ಲಾಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿ ವೆಂಚರ್ ಅದ. ಅವನಿಗೆ ಪ್ಲಾಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ಯಾನ, ಏನೇ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಇಲ್ಲ ಮಾಡ್ಯಾನ ಅವ್ನ ಜಾಗದಾಗ. ಅದೇನಾಗಿದೆ ಅಂದ್ರೆ ಅವನಿಗೆ ಮಾರ್ಕೆಟಿಂಗ್ ಇಲ್ಲ ಒಂಬಲ್ಲಿ. ಈ ನಾವು ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ನಾವು ಬ್ಯಾಂಕಿಗೆ ಏನು ತೋರಿಸ್ತೀವಿ, ಕಲೆಕ್ಟರ್ 5 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ ಅದೇ ತೋರಿಸ್ಬೇಕು 2 ಕೋಟಿ ಸಣ್ಣಕ್ಕೆ. ಹಾಂ, ಏನಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಜಾಗ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತಲ್ಲ, ವೆಂಚರ್ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತು ಲೆಕ್ಕ ಹಾಕಿ. ಇನ್ನೊಂದೇನಂದ್ರೆ ಅವ ಮುದ್ರಾ ಲೋನ್ ಲೋನು ಹೋದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ಆಗಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕಂತ ಇದು ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಪರ್ಚೇಸಿಂಗ್ ಅದೇ ಹೋಗಿ. ಅದ್ರ ಇನ್ನೊಂದೇನು ಬರುತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ಈಗ ಮುಂದೆ ನಮಗೆ ಟಾಪಪ್ ಬಂದು ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿಸಲ್ಲಿ ಟಾಪಪ್ ಓಡಿ ಇರ್ತಲ್ಲ, ಅದೊಂದು 60-70 ಇರ್ತದೆ. ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ ನೀವು 3-3 ವರೆ ತನಕ ಬರ್ತದೆ ನಮ್ಗೆ ಆರಾಮದ. ನಾಳೆ ಏನೇನು ಸೌಲಭ್ಯ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡಿ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ತೆಗೆದು ಅಂದ್ರೆ 10 ಲಕ್ಷ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ತೆಗೆದು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಕೊಟ್ಟು 1-5 ಲಕ್ಷ ಉಳಿಸ್ಕೋಬೋದು ಅಂತ ಈ ಪ್ಲಾನ್ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. ಅವನಿಗೆ ಹೆಂಗದ ನೋಡೋ ಹಾಟ್ ಕೇಕ್ ಅದ ಜಾಗ, ಹಾಟ್ ಕೇಕ್ ಅದ ಅವನಲ್ಲಿ 60 ರೂಪಾಯಿ 20 ರೂಪಾಯಿ ಬರೋ ಮಷೀನ್ ಅವ. ಮಷೀನ್ ಏನೋ ಮಷೀನ್ ಬೇರೆ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಅದಕ್ಕೆ ಅವ್ನು ಏನೋ ತೊಗೊಂಡು ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ ನಮಗೆ 2 ಕೋಟಿ ಏನೋ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ. ಇನ್ನೊಂದು ಮಾರ್ಕೆಟ್ನಾಗ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿಟ್ಟು ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಮಾಡೋದು, ಏನಾದರೂ ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಹೋದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಕೊಡೋದು ಆರ್ಡ್ರು. 15 ಲಕ್ಷದ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೋದಾಗಿತ್ತು. ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಹೋದ್ರೆ ಇಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಹೋಗ್ಬೇಕಲ್ಲ, ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ನಮ್ಗೆ ಇದಾಗಿಲ್ಲ ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಹೆಂಗೆ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಹಾಂ, ನಾವು ಟಿ ಜಿ ಸಾತ 10 ವರ್ಷ. ಅದೇ ಕೇಳಿಲ್ಲ ನಿಮಗೆಲ್ಲ, ನಾನು ಇನ್ನು ಬಲ್ ಕೇಳಿಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕಂದ್ರೆ ನನಗೆ ಆ ಕಡೆ ಏನೋ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಬರ್ತೇವೆ ಸಂಪುತ್ತೀನಿ ನಾವು, ಅದಕ್ಕೇನೋ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಆತ ಆ ಕಡೆಯಿಂದ ಆ ಕಡೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅದಕ್ಕೇನು ಮಾಡಿಲ್ಲ. ಅವ 20 ಕೊಟ್ಟೆ, ನಾವು 25 ತಾರೀಕು ಅವ ಡಿ ಡಿ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಬಂದು, ಅದ್ರ ಟೆನ್ಷನ್ ತೊಗೊಂಡೇನೆ. 25 ತಾರೀಕು ನಾವು ಕೊಡ್ತೀನಿ, 25 ತಾರೀಕು ನಾವು ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳೇನು, ಪೇಪರ್ ತೊಗೊಂಡು ಹೋಗ್ಯಾನು. ಇವೇನು ಗಾಣಗಪುರದ ಅಫ್ಜಲ್ಪುರ ಎರಡೂ ತೆಗಿಬೇಕಂತ ಹೇಳಿ ನಾನು ಅರಣ್ಯ ಹೇಳಿದೆ. ಇದು ಅಲ್ಲಿಂದ ತೆಗೆದ್ಬಿಡು ಮುಂದೆ ಒಳಗೆ ಬರುತ್ತೆ ತೆಗಿ ಅಂತ ಅಂದಿದ್ನ. ಈಗ ಅರ್ಜೆ ನಂಬಲ್ಲಿ ಯಾರು ಇಲ್ಲ, ಅವ್ರಿಗೆ ಗುಲ್ಬರ್ನ ಹೆಂಗಾರ ಒಬ್ರಿಗೆ ದೋಸ್ತರು ಕೇಳೋಣಂತ. ಅವ 5 ಲಕ್ಷ ಕೊಡ್ತೀನಿ, ಅದೊಂದು 5 ಇದಕ್ಕೊಂದು 5 ಕೊಡ್ತೀನಿ, ಪೇಪರ್ ಇಟ್ಕೊಬಂದನಂತ. ನಾನು 5 ತೊಗೊಂಡ್ರೆ ಎದಕ್ಕೆ ಬರುತ್ತೆ ಜಾಗ, ನಾನು ಅದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ ತಕ್ಷಣ. ಹತ್ತದ ಬಂದ್ರೆ ಕೊಡು ಅಂತ ಅಂದ. ಅಂದ್ರೆ ಹಣದಕ್ಕಾಗೂ ಕೇಳೋಣಂತ. ಅವ್ರು 7 ಲಕ್ಷ 6 ಲಕ್ಷ ಅಂದ್ರೆ ನಾನೇ ತೊಗೊಂಡಿನ 7 ಲಕ್ಷ ಅಂದ್ರೆ ನನಗೆ ಇಲ್ಲಿಂದ 7 ಲಕ್ಷ ಬರ್ತಾನೆ. ನನಗೆ 10 ಮಿನಿಮಮ್ ಬೇಕಂತ ಅಂದ್ರೆ 10 ಬಂದ್ರೆ 20 ಏನಂತ ಅಂದ್ರೆ ಸಾಲ ಇರಲಿಲ್ಲ ಹುಟ್ಟೆ ಅಲ್ಲ ಅಷ್ಟೇ. ನಾವು ಮೊದಲೇನು ಅನ್ಕೊಂತೀವಿ ಎಲ್ಲ ತೆಗೆದು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ತೆಗೆದು ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡಿ ಮನೆಗೆ, ಮನೆ ಮೇಲೆ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಲೋನ್ ತೊಂದರೆ ಆಯ್ತಂತ ಅವಾಗ ಮನೆ ಸಲ ಇಟ್ಟಿದ್ದೆವು. ಮುಂದೆ ಏನಿದ್ರೆ ಕೆಲಸ ಬರ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಫ್ಯೂಚರ್ನ ಅಸೆಟ್ ಇದ್ರೆ ಅಸೆಟಿ ಕೆಲಸ ಬರ್ತದ. ಹಂಗಂತ ಅವ ನಿನ್ ಜಾಗ ಬರ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಜಾಗ ಸುಮ್ಮನೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಕೂಡ ಬರ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ. ಈಗ ರೊಕ್ಕ ನಿಂಬ ರೊಕ್ಕ ತೊಗೊಂಡು ಅಂತಿಲ್ಲ ನಾನು, ಎದಕ್ಕೂ ಹಾಳಾಗುತ್ತೆ ಬರೋದಾಗ ಹೋಗೋದಾಗ 10-20 ಸಾವಿರ ಹಾಳಾಗುತ್ತೆ. ಸೊ ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ನಿಂಬಲ್ಲಿ ರೊಕ್ಕ ತೊಗೊಂಡಿಲ್ಲ. ಆ ಕಡೆ ಏನಾರ ಅಸೆಟ್ ತೊಗೊಳತ್ತಿಗೆ ಹಣ ಇಷ್ಟು ಕೊಡ್ಬೇಕಲ್ಲ, ಇಷ್ಟು ಅಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಏನೇ ಮಾಡಿಕೊಡು ಅಂತ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಬರುತ್ತೆ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದೆ. ಅವಾಗ ಅಂತ ಜಾಗ ನೀವು ಜಾಗ ಕೊಟ್ಟು ಜಾಗ ಕೊಡು, ಉಳಿದು ನಿಂಬಲ್ಲಿ ಇರಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಅವತ್ತೆ ಅಂತಿದ್ದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಅದು ಹೆಂಗಿರುತ್ತೆ ಅಂದರೆ ಇವಾಗ ತೊಗೊಂಡೆ ಅಂತೇಳಿ ನೀವು ಕೊಡ್ತೀವಿ ತೊಗೊಂಡೆ ಅಂತೇಳಿ ಆಮೇಲೆ ಏನಂತೆ ಆ ಕಡೆಗೆ ಖರ್ಚಾಗುತ್ತೆ. ಈಗ ಅಲ್ಲೇನ ಏನಾರ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ತೊಗೊಂಡು ಅಂತೇಳಿ ಆ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ನಾಳೆ, ಈಗ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಈಗ ನಾನು ತೊಗೊಂಡೆ, ಈಗ ನಿನಗೆ ಸಾಲ ನೀನು ಹೊರಗಿಂದ ತೆಗೆದು ಕೊಡ್ಬೇಕು, ನಾಳೆ ನಿನಗೂ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇತ್ತು ಅಂದ್ರೆ ನಾನು ಅಸೆಟ್ ಇರ್ತಾವೆ ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಕೊಡೋಕೆ, ಅವಾಗ ಏನೇ ಮಾಡ್ಕೋಬೋದು. ಇಲ್ಲ ನಾನು ಅದೇ ಹೇಳ್ತೀನಿ, ನಾನು ಅಸೆಟ್ ತೆಗೆದು ಕೊಟ್ಟರೆ ಈಗ ಅಸೆಟ್ ತೆಗೆದು ಕೊಟ್ಟಿವಿ, ಈಗ ಅನ್ಕೋ ನಿನಗೆ ಈಗ ನಿನಗೆ ಹೊಲ ಆದಂತೆ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಕೊಡೋಕತ್ತಿರ ಅಂತ 10 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ. ಈಗ ನಾಳೆ ನಾವು ಭೀ ಏನು ಅಸೆಟ್ ತೊಗೊಂಡಿವಿ ಅಂತೇಳಿ ನಾಳೆ ನಿನಗೆ ನನಗಾಗಲಿ ನಿನಗಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದು 10 ದಿನ ಕಂಬಿತ್ತು ಅಂದರೆ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಲೋನ್ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾವಲ್ಲಿ. ನೀ ಅದೇ ಹೈದರಾಬಾದ್ನಾಗ ಇದ್ರೆ ನಿನ್ನ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಬರೋಲ್ಲ, ನನಗೆ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಬರೋಲ್ಲ, ಹಿಂಗಂತೇಳಿ ನಾನು ಅವ್ರು ತೊಗೊಳ್ಳೋದಂಗೆ ಇಟ್ಟಿದ್ದೆ. ನಾ ಮನ್ಸುಮ್ಮ ಕೇಳೋ ಬಂದಿದ್ದು ನಿನಗೆ, ನೋಡಿ ನನಗೆ ಕೊಡೋ ರೊಕ್ಕ ಏನಾರ ಆತ ನೋಡೋಣ, ಸ್ವಲ್ಪ ಅರ್ಜೆಂಟ್ ಅದ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ, ಮತ್ತೆ 2 ತಿಂಗಳ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅನ್ಬೇಕಂದ್ರೆ.
ఓపెనింగ్ బ్యాటింగ్ కర్తరా ఇల్ల ఇల్ల బౌలింగ్ కర్తరా టాప్ కర్తరా ఆ బాల్ రా గుడ్ బాల్ గుడ్ బాల్ సూపర్ నేమ్ ఇట్లా గో బ్యాట్మెన్ సూచిది వాడు వాడు ఇక్కడ బాల్ వేయాలి ಇಲ್ಲ ಬಡ್ಡಿ ಬರ್ತಾನೆ ಹ್ಞೂ ಬಡ್ಡಿ ಬರ್ತು ಬಿಡು ಪ್ರೊಸೆಸ್ ಕರೆದಿ ಮಾಡೋ ನನಗೂ ಬಂದಿಲ್ಲ ಮನಿ ಮಾಡತ್ತಿಗೆ ನಾನು ಈಗ ನಾ ಮನಿ ತೊಗೋತೀನಿ ನಮ್ಮ ಬೆಲೆ ರೊಕ್ಕ ಇದ್ದು ನಾನು ಬಡ್ಡಿ ತೆಗೆ ತೊಗೊಂಡಿಲ್ಲ ಕಟ್ಟಕತ್ತೀನಿ ಏನಾ ಎಲ್ಲ ಹೋಯ್ತು 10 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಬ್ಯಾಂಕಿಂದ 30 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಹೊರಗಿನ 10 ಲಕ್ಷ ರೂಪಾಯಿ ಹೋಗೋದು ಅಷ್ಟೇ ಇದೆ ಅಣ್ಣ ಸ್ಯಾಲ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಇಡೋ ಅಷ್ಟೇ ನಡೆದ ನಮ್ಮದು ಈಗ ನಮ್ಮ ಬ್ಯಾಂಕ್ ನಮ್ಮ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ಕಂಪ್ನಿನ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಎಲ್ಲ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಇಶ್ಯೂ ಬಂದವ ಈ ಲಾಕ್ಡೌನ್ನಾಗ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಇಶ್ಯೂ ಬಂದು ಅಷ್ಟು ಬ್ಯಾನ್ ಮಾಡಕತ್ತಾರ ನಮ್ಮ ಕಂಪ್ನಿ ಎಲ್ಲ 30% ಸ್ಯಾಲ್ರಿ ಕೂಡ ಆಗುತ್ತೆ ಬರೀ ಅವೆಲ್ಲ ನಿಂದಿರ್ತಲ್ಲ ಹೊರಗಿಂದ ಇನ್ಕಮ್ ಎಲ್ಲ ನಿಂತೋಯ್ತಲ್ಲ ಈ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಅಂತ ಸರಿ ಅದೇನೇ ನಿಮ್ದು ಗಂಗಪ್ಪರ ಯಾರು ತಗೋಣ ಅಂತಂದಿದ್ದು ಏನೈತೆ ಅಂದು ಬೇರೆ ಯಾರು ಅಣ್ಣ ಮತ್ತೆ ನೋಡು ಇಲ್ಲ ಜಾಗ ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಮ್ಮ ಹತ್ತತ್ರ ಕೊಡ್ತಾರೆ ನೋಡು ಒಂದು ಹತ್ತತ್ತಲ್ರಿ ಈ ಸಂಜೋಣ ಮತ್ತೆ ನಿಮ್ಗೆ ಅಬ್ಸರ್ವರ್ ಸಂಜೋಣ ತೋತನ ಅವನ ಹೆಸರು ನೋಡಿ ನಮಗೆ ಒಂದು ಎರಡು ತಿಂಗಳ ಸಲ ಬೇಕಾದ್ರೆ ನಾವು ಕಟ್ಟ ಮತ್ತೆ ಬಡ್ಡಿ ಹಾಕಿ ಕಟ್ಟ ಹೋದ್ರೆ ತೊಂದರೆ 1% ಆಕ್ರಿ ಕಡೆ ಇಲ್ಲ ಹಂಗಲ್ಲ ಯಾರೇ ಇದ್ರು ಪಾರ್ಟಿ ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಮಾರಾಕತ್ರಿಗೆ ಯಾರೇ ಇದ್ರು 10% ಕೊಟ್ಬಿಡ್ತೀನಿ 10% ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅರ್ಜೆಂಟ್ ಇಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ದೋಸ್ತರನ್ನ ಯಾರೇ ಬೇಕಾದ್ರೆ अभी उठा तुम्हारे पास नहीं कहे तो गाड़ी करो जो हमारे पास ऐसा कहे तो तुम्हारे गाड़ियाँ दे रहा हमारे पास कहे तो ऐसा कोई वही खत्म हो गया उखाड़ो पावर पॉइंट में 50-60 है ना हमला कितने दिए वाले 25-27 अच्छा जाई दूंगा तो अच्छा पैक कर दूं अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है जबरदस्त शॉट है क्या अच्छे बड़े बड़े का है अच्छा उल्टा करो थोड़ा काम में अरे उनके फोन में निकाल देगा ना शेयर करते आपको थोड़ा सा क्रॉस पकड़ो खाली फोन खाली चीज वेट करने के लिए बोल रहा हूँ स्टेशन पर हो गए फिर क्या खेलना है ఫైన్ బై డరికే హేల్ రా బాల్ కేసారా ఫైన్ బై దేఖ్ రా బాల్ అంటే డరికే హేల్ రా స్టెప్ ఇన్ నికల్ రా అరే షార్ట్ రా కనీసం ఘేరో
फोटो में अलग दिख रहा नीचे से कैसे दिख रहा देखो हाँ नहीं भाई फाइन भाई का निकाल रहे नीचे का कुछ निकाल रहे निकाल रहे ना पैसे का फ्रेंड साइड ले लो बीच में आने के बाद इधर पलटा हो अच्छा बात समझे ना बीच में चलो आ जाओ बॉलिंग अच्छी है क्या अपनी और किरण भाई खुल्ला क्या ऑपरेशन करके अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं मोहन जा रहा माइनस मोहन ये कितना बैकग्राउंड देखा रहा है बैकग्राउंड के साथ पैदा भी करते हैं तुम्हारी जवानी की सबसे बेस्ट फोटो नीचे खेलने के लिए बोला मैं अब दो बार हवाई रखे तभी समझ गया बहुत हमसे जभी भी बॉल आता नीचे का था अब अच्छा खेल रहे थे नीचे खेलना था वो डालना बोले तो 130 डालना पड़ता उसकी बैटिंग देखो मैं इसको बोला अभी बोला नहीं अपने को टेंशन नहीं है भाई अपनी टीम जबरदस्त है ऐसी एक टीम मिली समझो तो अपन पूरे जने फॉर्म करना बस नहीं ये जरूरी इसको क्या बोला नीचे खेलने के लिए बोला अभी तो देखा मत कर मैं नीचे खेलने के लिए बोला जैसा कर मेन क्या है अपन बॉलिंग अच्छी लगा रहे किरण भाई बैटिंग तो अपनी चल रही बॉलिंग अच्छी डाल के अपन स्कोर रोक रहे बैट्समैन को ज़्यादा प्रेशर नहीं आ रहा 160 मार के दिए तो लोगों का भी ऐसे दो विकेट अगर कैचेस डाल लिए तो प्रेशर नहीं पड़ता अपनी बॉलिंग अच्छी डाल रहे अब स्पिन जबरदस्त होगी तुम्हारी दो मैच से गालियां दे रहे देखो वहाँ बैठा देखो दो मैच से गालियां दे रहे देखो तेरा बॉलिंग गया तो बॉलिंग मत कर बोल के क्यों खाली पीली के बॉलिंग खराब कर लो अगर खरीद खरीद नजदीक रहता तो ये करने के लिए बोला अरे किरण भाई ये बॉल को उधर मार सकते हैं वो एरिया में मार सकते हैं बैट्समैन लाइन पे ये लाइन पे खा रहा फाइन भाई भी ये लाइन पे ही खा रहा लगा तो किधर की जाना फायर निकलना मेन से बॉल लो एक अरे और एक बात बता महेश भाई जब भी बॉलर का बैट्समैन का कॉन्फिडेंट है मैं इस बॉल को मार सकता हूँ तभी मारना होता है रन निकले तो क्या है प्रेशर जरा कम होगा कम होता है समझ सकते
जब बॉल जब लो हो रहा ना किरण भाई, बेहतर ये कि आप गिरीश छोड़ देना, आप गिरीश अगर पकड़ के रखे तो आपको और बॉल लो होता, गिरीश आप छोड़े एटलीस्ट आपके बैट के मिडिल पे बॉल क्या है सो टप टप, हाँ आप गिरीश का अंडर है बॉल और लो हो गया आपके बॉटम को लगता है। क्रॉस एक्शन जब डाल रहा बंदा बैट डाउन रहे बॉल किधर आता लाइन से सीधा इधर ही डालता नहीं जी बॉल इतना लो हुआ बॉल हाइट था नहीं नहीं बैट से नीचे गया एक बैट है देखो बैट आने से पहले बॉल निकले क्योंकि आप रेडी नहीं थे उसको भाई फायर निकाल के खेलना है जब तक ये फायर नहीं निकला जब तक बैटिंग कर ही नहीं सकता आदमी। अरे ये रूमा कप की डिशेज बनाया आपने 50 रुपये कम करे तो डालिए 50 रुपये कम करा तो डाला हमारे क्यों कौन ये जुनेद बनाया ये रियाज भाई को रहना था भाई अभी मैं ऑब्जेक्शन कर सकता हूँ पता क्यों के पी खेल रहे ना टूर्नामेंट अब रूमा को कैसे इसमें एडवर्टीजमेंट कर गलत है 10,000 फाइन बन के जाते हैं एक 10 में 20,000 ही चलता है कप्तान के जाते हैं कप्तान के पैसे दे दो कट कर दबा के दम मारा तो क्या है कि वो दम अगर मार भी गया तो बॉल लग के स्ट्रेट नहीं आता बाहर जाता नहीं पर कीपर का छंदा था प्रैक्टिस करके तुम सही चौका मारे तो बैटिंग बोलो पैर निकाले तो अच्छा खेल सकते बंदा पैर निकाला इतना जबरदस्त ले गया बॉल ऐसा लेना है हमें फेस्ट बॉलिंग उतनी किरण भाई दोनों दोस्त लोग तो खेल के जीत गए दोनों दोस्त खेलेंगे अच्छी बैटिंग है सुनील भाई ऐसे ही खेलना है संभल के और किरण भाई तुम बहुत अच्छा खेल रहे अभी तक कोई भी नहीं लगा पूरी हाफ सेट खाली पूरा छोड़े थे पहले पूरा एक फिल्टर मार रहा था फिल्टर कितने
ऐसा नहीं विकेट के लिए बॉल डाले ना तो क्या होता मान लो स्कोर जाता विकेट दे रहे विकेट समझे इतना विकेट दे के आ रहे ये अगर बॉलिंग अगर अपने चंदू को या फिर मल्ली या फिर अपने जुनेद भाई को डाले तो स्ट्रेट में सिक्सा मार देते क्योंकि बॉल आपका लो आ रहा है खाली बैक फुट आगे करना है भाई फ्रंट फुट आगे करता खाली अगर आगे निकाल के मार सकते खेलो भाई अरे बॉल लोअर है इमरान भाई वो देख लेना बस बैटिंग भाई बैटिंग हां सही है इमरान भाई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया स्टार्ट बैट एक भी आधा शॉट नहीं बैटिंग दिख रहा है स्टार्ट बैट खेलना है बॉल लो होने जा रहा सेम खेल रहे 225 का स्ट्राइक रेट आज इज्जत नीचे से खेलना है इमरान आज पूरी इज्जत इमरान भाई बहुत अच्छा खेल रहा है रिलैक्स होके खेलना है भाई आराम से आप जितना पैर निकालेंगे उतना आप सेट बॉल को समझ सकते बराबर ये बॉल जो रहता है किरण भाई इमरान भाई के खेलना यही बॉल को अच्छे से खेलना सीखना है बस क्योंकि ये बॉल इंपॉर्टेंट है अब जहाँ पे आपके पैर जहाँ पे मसल गए बॉलर आपकी कमजोरी समझ लेता है ठहरना हाँ। है अगर अच्छा बॉलर वो लाइन पे लाके आपको बाउंसर मारा ऊपर डर के नीचे गिर जाता नहीं वो आपको ऊपर आए तो सीधा ऊपर गिरती मेरा तो बैट सीधा ऊपर जाती नहीं मगर ये खेलना जरूरी है ना खेलना सीखना बहुत जरूरी है बहुत अच्छी बैटिंग इमरान भाई एक्सेलेंट जॉब भाई खेलना है अच्छा खेलना ऐसा खेल लेना था भाई लाके तुम ला क्या करे वहाँ प्रेशर ले लिए पैर आ रही है तुम्हारा जब तक अपना फुटवर्क तुम विकेट के ऊपर नहीं करे जब तक बैटिंग नहीं कर सकता क्योंकि लब्बर बॉल की गेम में ठहरे जगह सिक्स मार सकते क्योंकि बॉल लब्बर स्कोर कितना हुआ टाइम करते तो अच्छा हुआ दस ओवर बैटिंग पिच है हमारे किरण भाई बॉलिंग पिच नहीं होती अपन समझ रहे हैं बैटिंग पिच लेकिन आज किरण भाई चांस नहीं किरण भाई को अच्छा ही चुका चांस है 10 ओवर के अंदर स्कोर हो जाता कल 50 मारे किरण भाई को चांस नहीं मिला अच्छा हुआ 10 ओवर के अंदर ही खत्म हो जाता था कभी नहीं मेरे को मिला तो 6 बॉल में 10 रन बना लेते मगर वेट लॉस कर रहे ना किरण भाई तुम्हारे जो दर्द है ना ये पेन जो हो रहा ना वो खत्म होता है क्योंकि मेरे को बहुत था ये मैं वेट लॉस करा ये पेन ये पर चले गए अभी मेरे को नहीं है कुछ भी पेन वगैरह करना है यहां पे भी हो तो बराबर मेरे को जब मेरा वेट था ना तो मैं बहुत ऐसा ये तो ऐसा थोड़ा बात से ही करते कि दर्द ना ये सब और ये अभी वेट लॉस करे ना एक बार भी छोटा आज का क्या साथ था बीच में कर रहे थे ना जी वेट लॉस का अभी बढ़ गया वेट क्या ही तुम्हारा कुछ मान लो थोड़ा कम होना पहले से तो बेहतर है तो लग जाए
मैच अपन हारते उसका से हार्दिक बाद में इमरान भी ऐसा करा बैठ दिया गया तो भी उन्हें लग गया बोले बॉलर आप ही ना कर सकते दूसरा क्या है मालूम वही से दूसरे में सेवा हटता था अरे पास मैं मत गया मैं मारे को भी ठहरा दे क्रिकेट खेलना तो भागना क्रिकेट में भागना भागे भागे के दसों में लोग मंच खा के आते मंच पहले जो सब बोल के रखना मेरा संदेह ऐसा है जरा मैच खेले थे सब रेडी करके रखना मैच होने के बाद अच्छा रिलैक्स సరే నా ఫైనల్లో ఫైనల్లో తీసుకో ఫైనల్లో చేయాలి ప్లాటినం వెళ్తే ఇస్తాం पोजीशन में 120 बड़ी मुश्किल से अगर इन्वाल यहाँ पर चार्ज करे तो भी 120 होता नहीं यहाँ से कम अपन 100 रन तो मारना है एरिया से आप भी क्या करें गुस्से में करके थोड़ा माइंड को तो बैगन का खेल था वही रना भागे नहीं तो रना नहीं भागे तो क्या फायदा हमारे बड़े बड़े किरण तुम देखे दो भाई तुम चाहते कुछ चांसेस नहीं उठा रहे आमिर जी हम अपने अगेंस्ट में मारे थे नहीं आमिर की बात कर रहे हो वो नहीं जी इन्होंने नहीं तुम इससे पहले ही प्रैक्टिस में ले गए आपकी जो बैटिंग है थोड़े बैट्समैन ऐसे रहते हैं कि जितना फास्ट जाने उतना फास्ट चलते और उसका जो बॉलिंग है ना और एक उसमें नितेश बोलते थे बॉलिंग वो हर रोड में ना उससे बाउंसर ही फेंक रहा था बहुत अच्छे भाई अच्छी बैटिंग है जगह में तो समझी तो विकेट सही में अपने फर्स्ट बॉलर स्टार्टिंग के ले रहे थे इसको कैसे रोका उसको इंस्टिंग डालना है लाइन पर लाइन उसको अगर उसको बाहर जाने लोगों एड अपना भी कैच छूट जाता कल दो छूटे मेरे कल लग सक रहा इंस्विंग हो गया बॉल बैट घूम गया पीछे का बैट मेरे कैच छूटते नहीं लाइक किरण भाई मिलता जी नहीं मिलता एक बार मिला वही 10 बार बोलते लाइक दो आज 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 आ
मैं आज हाँ पत्ता गेम खेलने जो सामने ठहरा भाई अच्छा सामने भी आज ऐसा आज गौर करा मैं विकेट के पास आके पहला ये अरे बैटिंग जय जय इमरान सारे सारे कर रहा इमरान मैं रैली कर रहा अपन टाइम के लगे आज इज्जत पे आज इज्जत पे आज भाई उसको बोल गए हमारे शरीर में अलाउ सब जगह इससे वे तो आज बैठ आज भी नहीं तो बैटिंग नहीं कर रहा नहीं इसके ही काम चल रहा है अरे उन क्या करता जो भी ले लो बोलता हूँ स्टार्टिंग में जो सिंगल डबल अरे मेरे भाई गेम जो कर रहे हैं थोड़े बाहर कर रहे हैं अंदर मार दो बाबा वो बजा सारे नौ तक भी खुला था सुने भाई पूरे बार बोल ला दो पूरे बार बाद में जा रहा था ना बोल रहा हूं राइट कम था वाला जो रोके फिर जो आज हुए फिर ये बार तीसरे दिन पूरे बाहर आ रहा था बैटिंग बैटिंग बाबा जमोन सुने शोएब कुछ बॉल डाला उन्होंने विकेट तुम भी जो अटेम्प्ट करे खाली ले सकते हैं अरे ये ना है अरे ये सारा वाला भाई बॉल को बॉल को दूर से ऊपर में अरे बॉलम कर उनके बाहर अरे मेरे को यहां बाहर और मेरी ये की टीम है ना वाओ इधर बैठो मैं कर लेता हूं अंदर आज तुम कल ओपनर गए थे मस्त खेला ना रियाज भाई आप हवा मारेगा कल अरे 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 जाओ तुम बताओ जी भाई अंदर जाने तो खत्म మూడా వెజ్ తీన్ వెజ్ ఫ్రైడ్ రైస్ ఇది और जाना पड़ता है दो ओवर कौन रन मारते हैं और मेरे टाइम पे इधर ही आने हां टच बटन करना और वो मार के अरे ये और एल तो रहा मैं पूरी मेरे को उठे और एक मतलब आप फोन जस्ट कर के नाला ओके देखो मारा
पर बाहर गए क्या अपने बच्चे? पापा देखिए आपने 2 लाख रुपये दिए मेरे को नहीं दिए वो कभी दिए? हाँ वो 2 लाख सबसे दिए एग्रीमेंट के हिसाब से और 2 लाख रुपये आप दे रहे हैं और बाकी का जो भी अमाउंट है काम फाइनल नंबर पर दे रहे हैं। अभी 2 लाख जो है ये पूरा लॉन है हार्डवेयर सारा काम पूरा काम होने के बाद बाउंड्री मार लो तुम कम से कम नहीं भाई देखो ऐसा गाना नहीं है तो 2 बाउंड्री कम से कम ऐसे हैं एक हाँ हाँ तो भाग रहे इसमें से किचन का इसकी ये भी होल्ड है ना आपका अपना टेम्परेचर भी बोले हाँ तो ठीक है करने लगा ये भी देखिए अपन नहीं क्योंकि वो मैंने वो कैसा है मैं जो सभी टेबल का है जो थ्री पीस इंक्लूड किया था मैं नहीं मैं आपको पूरी डिजाइनिंग में भी डाल के दिया हूँ मेजरमेंट के हिसाब से डिजाइनिंग भी मैं आपको डाल के दिया हूँ आपको हिंदी लिखी रहता है डिजाइन भी करके रखा था आपको डिजाइन भी रखा तो आप देखिए मैं सही समय देखिए वही है ठीक है वो ठीक है वो ना इने किरण हां किरण है आईने माय ये किरण किरण गाड़ी में तुम्हारे साथ डायरेक्ट तो स्टडी में तो ओपनिंग का कर रहे हैं बाजू में आप जो बोल रहे हैं आपको एक आया अच्छा लॉस भी है ना आपको कीपिंग करता है आदम एक मिनट अभी मेजरमेंट के हिसाब से बोले तो बाजू में अपन किस्टोन में बॉलिंग बॉलिंग आपको मैं
डबल सेवन ఫోర్ వికెట్ తీసుకోండు ఫోర్ తీసుకోండి रोकना है तो जिसको पहले से रोकना टपड़ने के बाद नहीं रोक सकते फोर को भी थर्टी टू वन से तो थर्टी सेवन मारा तुम्हारी विकेट लिया रियाज भाई की विकेट इसकी विकेट अन्ना 3.1 फाइव फाइव काले फाइव रन से चिंडो फाइव रन से ना 3.1 फोर विकेट्स चवा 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 बता तो पहले चवा उन्हें भागा खाली घोड़े के सामने वो लगा देते नहीं इंतक में आड़े रेड टी शर्ट दीन का नहीं दीन का नहीं इंतक में आड़े नहीं हमारी हमारा कैप्टन जैसा है हमारी तरफ अगर अपील लेते हैं और ఎకనమీ వన్ లా ఉంది అంటే చాలా గ్రేట్ అయినానే మేనేజ్ లాస్ట్ బాల్ వికెట్ మనకి ఎంత ఎవరు ఏం చేస్తా గెలిచి వస్తుంది గెలిస్తే వస్తుంది మ్యాచ్ గెలవాలి మంచిగా ఆడుతుంది ఇక్కడ
मैच के बाद भी मान लो कि टीम और जा रही दो हारे ना बात है आया अरुणिया आया पीछे यवन स्टार भी दो हारे ये जीते तो भी बराबर हो गए हां जीते तो मैं तो फ्री में चाहे हैं आगे के लिए जीते ना बोल दो तो बोल दो ऊपर के देखो कैसे पोजीशन हेलो ऊपर की दो मैच खेल के दो जीत लो भाई ये गेम के साथ आपसे बाइक वाला तू 12 बार खेल होगा आगे के बाद क्या जीत सकते ఇక్కడ చివరిలో ఎంత ఓకే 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 ఫైన్ ఎంత అక్కడ ఎంతలో ఉంది దాని ఫొటోస్ ఏమైనా ఉన్నాయా మీరు చెప్తే నేను ఈరోజు విజిట్ చేస్తాను మెయిన్ మీరు ఒకసారి నా ఫొటోస్ పెడితే నేను లొకేషన్ చూసుకొని ఓకే అంటే ఇట్లా మీ రోడ్కి ఉందా లేకపోతే ఇంకా రోడ్ ఓకే అంటే దానికి పోవడానికి కూడా మంచి వే ఉందా ఓకే ఒకసారి నాకు ఫొటోస్ ఏమైనా ఉంటే పెట్టండి నేను ఇప్పుడు 1 hour తర్వాత వస్తాను షార్టర్ खत्म तुम हमारे को बोल दिया पाकिस्तान बी टीम खत्म आपस में बोल देंगे कप्तान क्या जी कल परसों नहीं सरफराज के साथ वो शाहीन अफरीदी और शाहीन अफरीदी बच्चा है सरफराज बड़ा है सरफराज को इज्जत देना क्या और इन बोला दिनेश कनेरिया बोला उसके इंटरेस्ट इंटरव्यू में क्या बोला मालूम इसको सीनियर प्लेयर की इज्जत करना नहीं है तो कैसा खेल सकता है क्रिकेट बोला भाई फिर भी के हिसाब से मैं क्रिकेट उसकी है बोला सारे अपने पास दो बार सामने करे तो टीम के बाहर ही दुनिया का वर्ल्ड क्लास बॉलर था उनके पास जमाने में इंडिया बहुत हारी उनसे इंडिया अब क्या हुआ इंडिया में इतना टाइम चला इंडिया में नहीं इंडिया में इतना टैलेंट हो गया समझो ना भाई जीतना मुश्किल हो गया हजारों दिन के दौर में सबसे वाहिया टीम की मांग कुमार को भाई को वेंकटेश प्रसाद हाँ वो मनिंदर सिंह कोई बैटिंग ही नहीं करता था मैं बॉल टू बॉल कोई बैटिंग नहीं करता था हां बोलो भाई टीम खेला तो नहीं खेला खेला देखो जडेजा फिर थोड़ा सचिन आ रहा था वो विनेश वो कामली को निकाल कुछ खेल गया गंगोली गंडू का उसके बाद जो है ना जडेजा अजहरुद्दीन रॉबिन रॉबिन बस खत्म ये टीम अजीत अगरकर नहीं तो बाद में है इन लोगों का पांच जनों एंड पे आए अजहरुद्दीन की कैप्टनसी की एंड पे है टाइम पे सुनो सर सचिन आउट है वो तो टीका बंद कर इस्तेमाल बॉलिंग है ना गंगोली जैसा कैप्टन बना जहीर खान आया वहाँ से देखो जहीर खान सहवाग आया असम सहवाग आया इतना बुरा बैट्समैन आया
इंडियन टीम की क्रिकेट पूरा बैटिंग को चेंज करा दिया है। नहीं चाहे ध्यान करो भाई, अब गंगोली देखो विराट कोहली को इतना बातें करता था कि नहीं उसकी इंटरव्यू सुनो, तू तहसीलदार है भाई जाना रख देना, बाद में विराट कोहली तेज हुआ वरना रोहित अरे परसों एक इंटरव्यू सुना उसमें नहीं परसों इंटरव्यू में सुना उन्हें विराट कोहली खुद बैठ के रहा तो बैट्समैन आया वो तो हमारे चार अपनी कोई हरकत नहीं है तो रोहित को देख के मैं वहाँ के कभी कुछ नहीं बोलना बहुत भयानक बात मैंने बोला क्या पलटता नहीं मालूम है बहुत दुआ माता सर भाग लेते कीपिंग कीपिंग बुटोड़ा कीपिंग 0.5 सेकंड उनसे आगे बैट चलता है कैमरा चल चलो बालम भाई ना प्ले अरे भाई उन्हें ये बाल को मारे था जिसे काटा हमारे पैर तो अरे देखो साइन अरे भाई वर्ल्ड कप में साइन है विराट कोहली का जो स्विंग है ना विराट कोहली का स्विंग इंडिया में तीन बार रखे गया कोहली पता है राहुल था हां जडेजा था लेकिन जो स्विंग अभी जो देखो हर बॉलर मेरा क्लास में बहुत टाइट चल रही सचिन का स्टाइल कोई कॉपी नहीं कर सकता सेवा का कोई कॉपी नहीं कर सकता कोई बस विलिंग का विराट का स्टाइल सब लोग कॉपी कर सकते हैं वालिंगा ना जब आप खेल रहे हो तो सब करते हैं सेम बॉल वर्क नहीं होती लेकिन आप धोनी का कंपैरिजन रोहित का कंपैरिजन नहीं राहुल राहुल ने अच्छा किया रोहित जो शर्मा शॉट खेलता है और राहुल खेलेगा तो किसी के सामने कठिन नहीं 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 रोहित शर्मा का शॉट तो खेलता है राहुल भी खेलता मारा तो विराट कप में उसका दरवाजा मारा सिर्फ मोहित को लाता था बोले ये मोहित आके एक बार मारा यहाँ पे एक बार मारा यहाँ पे एक बार मारा विराट कोहली को नहीं जो रोहित शर्मा खेलता शाहिन अफरीदी को 155 पे वर्ल्ड कप में मारा था 155 पे इसके खाली देते उन्हीं कमेंटेटर रमीज राजा बोला इनको ऐसा दाम है तो बहुत बुरा मारता वो नहीं नहीं आप बहुत नहीं नहीं ये जो मेरा तो चंगा हम उसके शाटर में के देखा मैं ऐसा खान ही होगा राखिया बंद बैठा मैं ना से और जोड़े रखा बहुत मजा असल लेकिन से तोड़ बड़ा कोशिश कर ले फिर मन के आगे मन बड़ा छोड़े रहेगा वो नहीं का पहले हाँ सामने उठ रहे हैं मुँह का मुँह के बैंड दिया रहता है म्यूजिक आदे से बोर है थी स्टार्ट आदे से म्यूजिक आदे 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 कंटिन्यूस अरे मालूम तुम्हारे को पूरे सी पूरे फॉर्मेट में सेंचुरी है उसकी हर हर पूरे शर्मा को सुलाए शो दे कर दिए थे क्या बोलते हैं हर मैच में डाउनर मिस उसका प्लेसमेंट जजमेंट करेक्ट नहीं था गंगोली को भी करेक्ट नहीं था पांच नंबर छह नंबर का खराब हो रहा था अरे भाई लाइन का टॉप तो नहीं मिल सकता तीन बॉल आप विराट कोहली को रखोगे ना 50 ओवर के मैच में विराट कोहली को 50 ओवर खेलने दो आपका स्कोर वही बनेगा प्रोजेक्टेड 200 300 तक लेके जाएगा वही आप रोहित शर्मा को रखोगे ना 300 पार करेगा हां नहीं एक वक्त रोहित शर्मा को एक चांस दे दिए ना चांस नहीं अगर उन्हें 50 क्रॉस करा और
అదే బాల్ చేతిలో ఉండే నాలేదు పట్టుకునే ఆడే ఉంది నేను ఆడే చూడు కాబట్టి ఇట్లా అసలు చూస్తాను ఐదు మంది వచ్చేసాను साथी साथी విరాట్ కోహ్లీ ఎప్పుడైతే ఎంటర్ అయిందో అప్పటి నుండి రోహిత్ అంటే హిట్మ్యాన్ ఇక వాడిని ఇంకోటి మీరు బొంగాల నుంచి ఒకరికి స్టార్ట్ చేశారు అప్పటి నుండి రోహిత్ ఒక రేంజ్లో లేడు ఇంకా రాడు కూడా వాడు క్యాప్టెన్ కాదు మన ఇట్లా దోస్త్ అదే ధోని మనోడు అనుకుంటే వాడు అంటుంటాను మనోడు అనుకుంటే అట్లా ఏపిస్తాడు కరెక్ట్ వాడు ఉన్నప్పుడు అందరు ప్లేయర్స్ ఆడతారు చూసి జడేజాని ఎట్లా చేసిండు అసలు జడేజాని వాడు నాకు ఇంత వేసిన ఎట్లా వేస్తా ఎట్లా త్రో కొడతాడు ఎట్లా కొడతాడు ఫీల్డింగ్ చేయాలంటే వాడు నెంబర్ వన్ వాడే వరల్డ్ వాడే మన దీంట్లో వీడు బూమ్రా బూమ్రా ఇప్పుడు వికెట్ కొడతాడు पोलाट को भेजता जब गेम होता कभी भी सीए कर ला तो पोलाट को आधी रात कल से मारता चक्के वही अब ये ऐसा नहीं बात रात को आता तो चक्का पर भी स्पिनर को मारा सिक्के जाते बॉलर देख के छुड़ा लेगा पहली बार तो अबे नहीं पूरी रेंज में खाली ऐसा हाथ दिया तो मैं तो क्या सुन रहा हूँ बुरा मारता हम ये नहीं है हम बोर्ड का है वहाँ पर कब से हुआ पता है ये सब बोर्ड बोर्ड का प्रॉब्लम है वाला है नेक्स्ट वाला है वो तो बने बोर्ड हैंडल नहीं कर सकती वहाँ पर क्योंकि प्लेयरों को क्या है सही तरीके से टीम में थोड़े दिन मलिक को रख के थोड़े दिन निकाल दे खत्म हो गया जी खत्म हो गया अभी खेल रहा अरे शोएब मंगी खत्म हो गया अभी कब तक खेलता है मेरे फायदा हो गया लेकिन कैसा प्लेयर है शोएब मंगी क्या फायदा हो गया देख रहा हूं मैं भी सबसे देख 5 साल की उम्र से देख रहा हूं मैं शोएब मलिक खत्म हो आया था उन्होंने 17 साल 25 साल से खेल रहा पता हूं अभी क्या एमपी सच का लेदा వికెట్ ఆయన అంత ఈ దయాకర్ ఎమ్మెల్యే ఆయన బోర్ వికెట్ తీసిండు నా టీ షర్ట్ వేసుకున్నందుకు కన్నా నేను నా వికెట్లు తీయాలంటే ఒకటి ఒక్క రోజు ఒక్కొక్క ఆట ఆడ
किरण भाई बैटिंग करना दिल भर हाथ आप ऐसे टाइट हो गए ये खास के हमारे लिए सीख जाना चलो भाई मेरे ओवर में मार लो बोलो छक्का चलो जी मार मेरे को ऐसे ही बोले आप मारो भाई दो सिक्स मारा एक मारे एक बैट टूटा बैट तीन ओवर है भाई 20-25 रन तो बनना चले किरण भाई नायक को बोलो एक ओवर एक ही छक्का छह बॉल डालो अगर नहीं मारा अगर मार लिया तो मैं खर्चा करूंगा ठीक है चलो भाई कहां भाई बिरयानी मंदी गए आराम से मार ले रहा हूं लगा भी चरज बातों में तो मैच का बाहर जाना सिंगर का आउट इज आउट बोल्ड हो गए आउट हो गए खत्म क्या आउट हो गए खत्म क्लोज सीधा ठहर के मार रहा हूं भाई तुम जिधर डालते डालो बॉल प्रैक्टिस में दुनिया का माना किधर यहाँ पे बोल रहे भाई बॉल पूरा कच्चा होने का कहाँ जाता फिर टाइम रहता वो रहता वरना पीछे ठहरे हुए हैं एक के बाद एक जना मैं चार बॉल पांच बॉल के दो बॉल पे जा रहा था हेलो हाँ किधर पार्किंग में चल जिसको साइड है ना चिकन पल्ली है भैया पहले इस बंदो आते नहीं आते आते चिकन पल्ली बोलो तो ये सिकंदराबाद रोड है ना हाँ बराबर हाँ ठीक है भैया ठीक है ना సారీ 100 ఇప్పుడే వికారాబాద్ ఫోన్ చేస్తాను అడుగుతా మస్త్ మాచ్చిన నువ్వు ఫస్ట్ నేమ్ ఏడునో చెప్పరా వికారాబాద్ వికారాబాద్ నుంచి ఒక టీం వచ్చింది రావడానికి వికారాబాద్ నుంచి టీం వచ్చింది రావడానికి టోర్నమెంట్ లో ఎస్ఎస్ అకాడమీ గ్రీన్ కలర్ బ్లాక్ కలర్ తెలుసా వికారాబాద్ లోపల మంచిగా ఇస్తారు బాలింగ్ और इधर भी केके आ रहा था इधर मेरे पहले ब्लू उसको डाले थे हां मार रहा क्लब में मार रहा मैं में टूर्नामेंट में थे आप भी ब्लू में बनाए ले केके रखो अंदर अंदर के फोन है संडे संडे राउंड है निको रहा उंदरा నీకెవరన్నా ఏం రావరా మాదే రా క్లబ్బే మాది కర్ణా
తెలిసేమో పోర్లు అని ఫోన్ చేసిన 75 హోటల్ నా దగ్గర అనుకుంటా వాళ్ళ మొహాలు చూపెట్టాలని అలా ఆడుతున్నాం నా దగ్గర సరే సార్ ట్రై చేస్తాను ఎవరు వస్తలేదు సార్ ఎంత కొట్టిన వస్తలేదు దాని మీద బౌన్స్ ఏం మాటలే ఒక్కరోజు ఒక్కరోజు కొట్టు కొట్టు ఏ పాడే వస్తుంది పిల్లకి అంత ఇంట్రెస్ట్ ఎక్కడ ఉంది సార్ వస్తారు మ్యాచ్లు అన్నప్పుడు ఒకరోజు వస్తారు వారం రోజులు పోతారు ఎంత అండర్ 19లో అండర్ 19లో 8 మంది ఉన్నారు రెండు ఆడలేరు ఏజ్ 19 ఏజ్ వాళ్ళకి ఏం చెప్తాం ఈ బౌలర్ అండర్ 19 ఈ బౌలర్ ఎవరు లేరు ఇవాళ అయితే ఎవరు టైం నడుస్తారు అందరు ఆడతారు పర్టికులర్ నరేష్ ఇట్లా ఉండన్న అంత లాంగ్ కొడతారు లాస్ట్ వికెట్ అంత ధైర్యం చేయరు పోతే వాళ్ళు అట్లా ఉంటే క్యాచ్ తీసుకుంటట్టు ఉండ కవర్ దగ్గర వంద కొన్ని 70-80 ఎనిమిది క్యాన్స్ ఇది చేస్తాం అనుకున్నాను 100-120 అయింది అరే షార్ట్ అవునవును రావద్దు రావద్దు సార్ బోల్డ్ ఉన్నట్టేయండి కొడత క్యాచ్ అని వస్తుంది ఆయన ఆర్టులో స్ప్రే ఇచ్చేస్తే ఇప్పుడే వాళ్ళ ఓకే టీంకి ఇచ్చి
చూసినా ఇప్పుడు ఎంతసేపు ఆడి కష్టపడి వెళ్ళాలంటే కష్టం నాకు కూడా, నేను ఒప్పడానికి రాదు. ఇదేనా బాల్ లాస్ట్ వాళ్ళ లాస్ట్ బాల్ లాస్ట్ ఓకే ట్రిపుల్ వన్ స్కోర్ మంచి నోట్ మంచి స్కోర్ ఒక రెండు వికెట్ స్టార్టింగ్ అంటే ఛాన్స్ వస్తుంది. పవర్ ప్లేనా మెయిన్ స్కోర్ బాగుంటుంది. లేరంటే ఆడేటండి ఎవరున్నా సరే మన బౌలింగ్ ఈ ఆట గిట ఏముండదు. బాల్ బ్యాట్ కొట్టితే చాలు అంతే. దీంట్లో ఏముండదు అంత పెద్ద చూసుకొని ఆడితే చాలు. తొందర పడద్దు దేనికి అసలు. నిన్న మూడు ఓవర్లలో ఆరు రన్లే ఉన్నాయి. ఆరు రెండు ఉన్నాయి పవర్ ప్లే. ఆరు ఓవర్లకు 25 రన్లు, మళ్ళీ 12 ఓవర్లకు మళ్ళీ 100. లాస్ట్ 4 ఓవర్లు గట్టి కొట్టడం ఓవర్కు 10, 12, 15, 15.